सही से कसो, उसको सेंटर में लाओ। जॉब को देखो, जॉब को देखो, कहाँ पे हमारे सेंटर लिए हैं उस सेंटर पे इसको रखो। हाँ, पॉइंट को सेंटर पे रखो। देखो सेंटर कहाँ है इसका, जहाँ पे तुम पंचिंग किए हो वहाँ पे ले जाओ। हाँ, और ढीला कर लो उसको, आगे पीछे कर सकते हो। पूरा सेंटर में हो गया। हाँ, सेंटर में करने के बाद से देख लीजिए सेंटर में है ना, सेंटर में है। हाँ, उसके बाद इस बोल्ट को कसो। हाँ, नट और बोल्ट को कसो। चलो राहुल, चलो। ठीक है ना।